हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल ज्ञान से रोचक जानकारी में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, मौसम का बदलना सर्दी जुकाम होने का मुख्य कारण है। एकदम गर्म से ठंडे या फिर ठंडे से गर्म जगह में जाना, शरीर की रोगों से लड़ने की क्षमता कमज़ोर होना, खाने पीने का ध्यान न रखना, ठंडा खाने के बाद गर्म खा लेना या गर्म के बाद ठंडा खाना, ज़्यादा देर तक ठंडे पानी या बारिश में भीगना, यह मौसम का बदलना, इन सभी कारणों से आप बीमार हो जाते हैं। तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। आज की वीडियो में हम आपको सर्दी जुकाम बुखार से बचने के कुछ घरेलू नुस्खे लेकर आए हैं, जिन्हें अपनाकर आप शीघ्र ही स्वस्थ हो जाएंगे। तो नुस्खे बताने से पहले हम चाहते हैं कि आप हमारे चैनल को लाल बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी क्लिक कर लें, जिससे कि हमारी नई अपडेट आपको मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, नुस्खे जानने के लिए आप हमारी वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। शुरू करते हैं। तुलसी का नियमित सेवन करें, क्योंकि तुलसी में एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में पाया जाता है। सर्दी खांसी बुखार को ठीक करने और शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने के लिए तुलसी रामबाण है। सर्दी जुकाम के कारण अगर बुखार है तो तुलसी, मिश्री, मुलेठी और शहद को पानी में मिलाकर काढ़ा बनाएं। इस नुस्खे से बुखार तो ठीक ही होता है, साथ में सर्दी जुकाम भी ठीक हो जाता है। सर्दी जुकाम के लिए हल्दी और दालचीनी भी अचूक दवा है। हल्दी वाला दूध पीने से भी सर्दी जुकाम से छुटकारा मिलता है। एक गिलास दूध में 1/4 चम्मच हल्दी डालें। हो सके तो हल्दी डालकर ही दूध गर्म करें, ये बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। सर्दी के मौसम में अदरक वाली चाय ही पिएं, इससे सर्दी जुकाम में रोकथाम होती है। अब हम आपको जो नुस्खा बताने जा रहे हैं फ्रेंड्स, वो नुस्खा सर्दी जुकाम के लिए रामबाण है। दूध में अदरक, केसर और जायफल डालकर तब तक उबालें जब तक दूध आधा न रह जाए, फिर गुनगुना होने पर पिएं। इस देसी नुस्खे से सर्दी जुकाम में तुरंत फायदा होता है। गिलोय टैबलेट खाएं, इससे बुखार, मलेरिया, टाइफाइड और डेंगू से बचाव होता है। लहसुन की 4 से 5 कलियां घी में भून कर खाएं। इस उपाय से 2 दिन में ही जुकाम ठीक होता है। अगर बुखार है तो थोड़ा सा सेंधा नमक भी मिला लें। किसी भी कारण से बुखार हुआ हो तो इस घरेलू नुस्खे से उतर जाएगा। इसी के साथ ही बता दें फ्रेंड्स कि सर्दी जुकाम से कैसे बचना चाहिए। एकदम गर्म से ठंडे वातावरण में नहीं जाना चाहिए। ठंडा खाने या पीने के बाद गर्म नहीं खाना चाहिए। बच्चों को ठंडी चीज़ें खिलाने से परहेज रखना चाहिए। अगर आप योगा या कोई भी एक्सरसाइज करते हैं तो करने के बाद तुरंत नहीं नहाना चाहिए। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे अगली वीडियो के साथ।